यार इनके साथ हुआ ये था कि इनका डॉग गाड़ी के अंदर रह गया था और गाड़ी की चाबी भी गाड़ी के अंदर रह गई थी। अब पता नहीं कैसे ही डॉग बाहर आएगा। इसने सबसे पहले तो वुड कट ट्राई किया, इससे डोर के बीच में भाई काफी सारा गैप बना दिया, उसके बाद बॉटल लाया और एयर प्रेशर डाल दिया। क्या इससे निकलेगा ही नहीं? मुझे कमेंट करके बताना और ये बताना जिस डिवाइस में वीडियो देखो उसका प्राइस कितना। यहाँ पर नोट वगैरह भी लगा दिया और डोर का लॉक खोलने का ट्राई किया। अभी मुझे लगता नहीं है खोलेगा। नहीं खोला। भाई आपको क्या लगता है मुझे बताओ जल्दी से। और यहाँ पर डोर पे अच्छे तरीके से ड्रिल वगैरह कर दिया, लॉक भी बाहर निकाल दिया और फाइनल में भाई यहाँ पर डोर को कट करना पड़ा। ये तो काफी ज्यादा खतरनाक हुआ है। इससे अच्छे अच्छे तरीके भी होते हैं यार। अगर आपको पता है तो लाइक सब्सक्राइब करके जरूर से बताना।